दोस्तों हमारी वेल्डिंग कंप्लीट है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा कंप्रेसर से इसमें हवा भरेंगे और चेक करेंगे ताकि हमारा काम ओके हुआ नहीं हुआ। हमने इसे गीले कपड़े से इसको ठंडा कर लिया और हम अपनी पत्ती हटा लेंगे। अब हमारे दोनों पाइप वेल्ड हो चुके हैं। आप फर्स्ट क्लास काम हो गया। हम इस गीले कपड़ों को हटाएंगे यहाँ से। ठीक है, अब हम इसको सेट कर देंगे। ये हमारे हीटर की वायर है। दोस्तों हीटर डीफ्रोस्ट करने में काम आता है। जो आइस पिघलाने का काम करता है, जिससे कि स्टीम बनती है और बर्फ़ जमने में सहायता मिलती है। इसको हम थोड़ा पाइप को फोल्ड करेंगे। बायोमेटल कहाँ रखा है? दोस्तों ये हमारा बायोमेटल है। ये सिरिंज में काम करता है। जब आइस जम जाती है, इसमें 2 जैक लग गए। एक जैक अभी पंखे का लगना है। अगर पंखा ना चले तो भी कूलिंग नहीं होती है नीचे। ऐसी बंद हो जाती है। प्रेशर बढ़ कर जाएंगे। अपनी वेल्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम पीछे चलते हैं। दोस्तों ये अपना कंप्रेसर है। इसमें हम पिन वाल लगा हुआ है और हमें पिन से पिन मैच करनी होती है। अगर पिन से पिन मैच नहीं होगी तो हमारा काम प्रॉपर ढंग से नहीं होगा। अगर ना हो तो हमें इसकी पिन थोड़ी लूज़ करनी पड़ेगी। फिर लूज़ करने के बाद हम इस पाइप को कस देंगे। चाहे एसी हो या फ्रिज हो, पिन जरूर मैच होनी चाहिए। अब तो भाई हो जाएगा इसका बाईपास 100%। कूलिंग कॉल में लीक थी ना, इसलिए दिक्कत हो गई थी। हाँ वही पता नहीं चला बस टाइम से, तो तुम्हें परेशान नहीं करना पड़ता इतना। कोई बात नहीं, ये तो ज़िंदगी में परेशानी आती रहती है। इतनी भी नहीं आनी चाहिए। लीक दिखा, मन ही भर जाए। ये अप्लाइंस वगैरह दिक्कत ही करते हैं। कोई बात नहीं, मगर कामयाबी भी मिलेगी। इसमें ज़्यादा दिक्कत कोई, इसमें लीक है। मुझे लगा लाने ले जाने में हो गया होगा वहाँ से। लीक है, बंद कर दे। क्या वो अभी भी है? नहीं, वो तो कर देंगे, तो पाइप अभी तुरंत हो जाएगा। नहीं, मोटे पाइप पे क्वार्टर पाइप पे
इस वाले पे तो हो जाती होगी वेल्डिंग। अरे यही करेंगे, यही अभी यही तो करी थी। एल्युमिनियम की करवा के लानी पड़ती है। दूसरे वाले क्या है ना करवानी पड़ती है। ये नीचे किसके एल्युमिनियम का होता है? पूरा ये, हाँ और ये वाला ब्रास का होगा इधर का। बिल्कुल, हाँ हमारे रेफ्रिजरेटर। का ना पत्ती दे और हवा निकाल, पहले हवा निकाल। कपड़ा लाओ गीला भी खोले से। मीटर खुला हुआ ना वहाँ से? खुला हुआ मीटर। ठीक है। अरे भिगा देना सारा, बस छोड़ दे। दोस्तों इसे पकड़ के आप लोग पाइप दूर करना है मेरे को। दोस्तों इसमें हमने वेल्डिंग की थी बट वो थोड़ी लीक थी, इसलिए हमें दोबारा करनी पड़ी। और इसको हम दूसरी तरफ ठंडा कर लेंगे।
हवा भरो इसमें। चलो कितने पैसे भैया? अभी थोड़ी सी रहती है। बंद करो।